आपके पास सैमसंग गैलेक्सी S26 सीरीज का कोई सा भी फ़ोन है, कॉल अलर्ट रिंगटोन कैसे सेट कर सकते हैं। कॉल अलर्ट रिंगटोन होता क्या है, जैसे कि आप कभी भी किसी से कॉल पे बात कर रहे होते हो, सामने वाला फ़ोन कट करता है या फिर कॉल रिसीव करता है तो आपका फ़ोन वाइब्रेट करता है। और भी काफ़ी सारी सेटिंग है जो कि आपको सबसे पहले करने के लिए तो डायलर पे जाना है, थ्री डॉट पे जाना है, सॉरी, और सेटिंग का ऑप्शन आएगा, इस पर आपको टैप कर लेना है। नीचे की साइड जाओगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा कॉल अलर्ट एंड रिंगटोन, इस पर आपको टैप कर लेना है। फर्स्ट पे आ जाएगा आपका वाइब्रेट व्हेन आंसर, इसको आपको जाके इनेबल कर देना। जब भी सामने वाला बंदा कॉल उठाएगा आपका फ़ोन वाइब्रेट करेगा। बाकी दूसरा पे आता है आपका वाइब्रेट व्हेन कॉल एंड, इसको जाके आप इनेबल कर लेंगे तो जब भी सामने वाला बंदा कॉल कट करेगा तो आपका फ़ोन वाइब्रेट करेगा। बाकी प्ले टोन व्हेन कॉल कनेक्टेड, तो इसको आप जब इनेबल कर दोगे, जैसे आपका फ़ोन कॉल से कनेक्टेड होगा तो अलग से एक टोन आएगा। बाकी सेम वही है कि कॉल कट करेगा तो कहीं एक आवाज़ आएगा। बाकी ऑल अलार्म नोटिफिकेशन साउंड इन कॉल्स, इसको आपको इनेबल करके रखना है। रिंगटोन है, यहाँ से वाइब्रेशन सेट कर सकते हो। वाइब्रेट वेल रिंगिंग, इसको आप जाके इनेबल कर लेंगे तो जब भी आपका कॉल वाइब्रेट करेगा या रिंग करेगा तो आपका फ़ोन वाइब्रेट करेगा। प्ले साउंड फॉर कीपैड, इसको बंद कर देना। बाकी वाइब्रेट फॉर कीपैड, इसको भी बंद कर लेना है। ठीक है, जब भी आप किसी को टाइपिंग करते हो, नंबर मिलाते हो तो आपका फ़ोन वाइब्रेट करेगा तो वाइब्रेशन और आवाज़ करना बंद कर देगा। बाकी अगर वीडियो अच्छी लगेगी तो लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।